एक दूसरे स्टार सिस्टम से आया एक रहस्यमय मेहमान हमारे सूरज के पास से गुजरा और साइंटिस्ट ने उस पर रेडियो टेलीस्कोप्स तैनात कर दिए, ये जानने के लिए कि कहीं उसमें एलियन टेक्नोलॉजी के संकेत तो नहीं। लेकिन उन्हें क्या मिला, और अगर कुछ नहीं मिला तो फिर भी ये खोज इतनी महत्वपूर्ण क्यों मानी जा रही है? आज बात इसी पर करेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है श्वेता शर्मा और 3i एटलस कई सवाल आज भी छोड़ गया, पर ये एलियन था या नहीं, इसका जवाब तकरीबन मिल गया है। जुलाई 2025 में एस्ट्रोनॉमर्स ने 3i एटलस की खोज की। ये अब तक पुष्टि किए गए केवल तीसरे इंटरस्टेलर ऑब्जेक्ट के रूप में सामने आया है। इससे पहले सिर्फ ओumuamua और बोरिसोव की पुष्टि हुई थी। 3i एटलस एक कॉमेट की तरह दिखाई दिया। इसके चारों ओर चमकदार कोमा था, लंबी टेल थी और इसकी सोलर सिस्टम में प्रवेश करने की दिशा भी असामान्य रूप से बहुत ज्यादा स्टीप थी। अब तक केवल 3 इंटरस्टेलर विजिटर्स की पुष्टि हुई है। हर ऐसा ऑब्जेक्ट साइंटिस्ट को दूसरे स्टार सिस्टम से आए पदार्थों का अध्ययन करने का बेहद दुर्लभ अवसर देता है। लेकिन सेटी ने इसे ही क्यों चुना? ज्यादातर साइंटिस्ट का मानना था कि ये एक सामान्य कॉमेट है, लेकिन सेटी ने फैसला किया कि इसे टेक्नोलॉजी के संकेतों के लिए भी जांचा जाना चाहिए। अगर किसी एडवांस सिविलाइजेशन ने कभी इंटरस्टेलर प्रोब भेजी हो तो ऐसा ऑब्जेक्ट उसकी जांच के लिए एक संभावित कैंडिडेट हो सकता है। ऐसी जांच करना आसान भी है और कम खर्चीला भी। और अगर कुछ ना मिले तब भी साइंस के लिए ये बेहद इंपॉर्टेंट जानकारी देता है। तो खोज कैसे की गई? सेटी ने एलन टेलीस्कोप एरे को 3i एटलस की ओर मोड़ दिया और लगभग 1 से 9 गीगाहर्ट्ज तक की रेडियो फ्रीक्वेंसीज को कई घंटों तक सुना गया। टीम ने डॉपलर ड्रिफ्ट फिल्टरिंग टेक्निक का इस्तेमाल किया, यानी ऐसे नैरो बैंड सिग्नल्स की तलाश की गई जिनकी फ्रीक्वेंसी कॉमेट की गति के साथ बदलती दिखाई दे। ऐसे नैरो बैंड और ड्रिफ्ट करने वाले सिग्नल्स प्रकृति में लगभग कभी नहीं बनते, इसीलिए इन्हें टेक्नो सिग्नेचर खोजने के लिए सबसे बेहतर टारगेट माना जाता है। अब इससे मिला क्या? एलन टेलीस्कोप एरे ने तकरीबन 7 करोड़ 40 लाख नैरो बैंड डिटेक्शंस दर्ज किए, लेकिन इनमें से ज्यादातर सिग्नल्स सैटेलाइट्स, रेडार सिस्टम्स और जमीन पर मौजूद ह्यूमन मेड ट्रांसमीटर्स से आ रहे थे। फिल्टरिंग के बाद तकरीबन 200 संभावित सिग्नल्स बचे, लेकिन जांच में पता चला कि वो सब भी धरती यानी अर्थ ऑर्बिट में मौजूद सोर्सेज से ही आ रहे थे। यानी साफ शब्दों में कहें तो कॉमेट से किसी भी तरह का रेडियो ट्रांसमीटर सिग्नल नहीं मिला। और अगर कुछ नहीं मिला तो फिर भी ये जरूरी कैसे हुआ? साइंस में कई बार कुछ नहीं मिलना भी एक महत्वपूर्ण रिजल्ट होता है। इन ऑब्जर्वेशंस ने ये तय करने में मदद की कि अगर कॉमेट के पास कोई रेडियो ट्रांसमीटर होता तो उसकी अधिकतम शक्ति कितनी हो सकती थी। रिसर्चर्स ने लगभग 10 से 110 वॉट तक के संभावित ट्रांसमीटर्स की सीमा तय कर दी, यानी हाउस होल्ड डिवाइसेस जितनी शक्ति वाले किसी भी ट्रांसमीटर का संकेत नहीं मिला। इस तरह की लिमिट्स भविष्य की खोजों को और सटीक बनाती हैं। अब साइंटिस्ट बेहतर समझ पाएंगे कि उन्हें क्या दिखाई देना चाहिए था और क्या नहीं। तो इस कॉमेट से हमने क्या सीखा? सेटी की खोज के अलावा JWST और ALMA जैसे टेलीस्कोप्स ने 3i एटलस की केमिस्ट्री का भी अध्ययन किया। साइंटिस्ट को इसमें मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेनॉल जैसी वॉलेटाइल गैसेस ज्यादा मिली। इससे संकेत मिलता है कि ये कॉमेट हमारे सोलर सिस्टम के कॉमेट से बिल्कुल अलग वातावरण में बना होगा। हर इंटरस्टेलर विजिटर अपने साथ दूसरे स्टार सिस्टम्स की प्लैनेट फॉर्मेशन से जुड़ी नई जानकारी लाता है। हर इंटरस्टेलर विजिटर अपने आप में एक अनोखा एक्सपेरिमेंट होता है। इस बार की रैपिड रेडियो फॉलोअप से ये साबित हुआ कि साइंटिस्ट ऐसे ऑब्जेक्ट्स पर बहुत तेजी से प्रतिक्रिया दे सकते हैं। साथ ही ऐसे ऑब्जर्वेशन से सामान्य इंटरस्टेलर ऑब्जेक्ट्स का एक बेसलाइन भी तैयार होता है, ताकि फ्यूचर में अगर कोई वास्तव में असामान्य ऑब्जेक्ट आए तो उसकी पहचान तुरंत की जा सके। बेहतर कोऑर्डिनेशन और पहले से ज्यादा सेंसिटिव रेडियो एरेज आने वाले वर्षों में ऐसी खोजों को और भी मजबूत बनाएंगे। तो 3i एटलस आखिरकार एक कॉमेट ही निकला, कोई कॉस्मिक मैसेज नहीं, लेकिन इसकी खोज ने ये जरूर साबित कर दिया कि हमारे साइंटिफिक टूल्स और खोज की रणनीति लगातार बेहतर हो रही है। और अगर भविष्य में कोई अगला इंटरस्टेलर विजिटर हमारे सोलर सिस्टम में आया तो साइंटिस्ट उसे पहले से कहीं ज्यादा तेजी और सटीकता के साथ जांचने के लिए तैयार रहेंगे। यह है एबीपी लाइव, मेरा नाम है श्वेता शर्मा।